अगर आपका बच्चा भी बार-बार बदलते हुए मौसम की वजह से बीमार पड़ता है, उसे सर्दी, खाँसी, ज़ुकाम बार-बार घेरे रहती है और इस प्रॉब्लम को देख के आप टेंशन में आ जाते हैं, तो इस प्रॉब्लम का भी सॉल्यूशन है होम्योपैथी के पास। तो आपको 100 दवाइयाँ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। होम्योपैथ की एक मेडिसिन है ऑसिमम कैन, जिसे हम तुलसी भी कहते हैं। इसकी मदर टिंचर को आप ज़रूर यूज़ करें। 5 बूंद दवा हल्के गुनगुने पानी के साथ सुबह और शाम। इस मदर टिंचर को आप लगातार यूज़ करें, क्योंकि ये एक ऐसी दवाई है जिससे आपको कोई समस्याएं नहीं होगी। आपका इम्यून सिस्टम इम्प्रूव होगा और आपको कोई भी तरह की डिजीज नहीं होगी। लेकिन अगर आपको इससे कोई रिजल्ट्स ना मिले तो आप अपने नज़दीकी होम्योपैथ से ज़रूर कंसल्ट करें।